देख रहे हो जीई टेक्निकल। फ्रेंड, आज के वीडियो में हम समझने की कोशिश करेंगे डायग्राम द्वारा कि घर में इन्वर्टर की वायरिंग कैसे की जाती है। तो फ्रेंड, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड, स्टार्ट करते हैं ये वीडियो।